अगर आपके पास किसी भी ब्रांड का फोन हो, इनफैक्ट आईफोन भी क्यों ना हो, उसका कोई भी पार्ट खराब हो जाता है तो जब आप उसे दुकानदार के पास ले जाते हो तो आपको उसका एड़ा का डेढ़ा दाम बताता है, मतलब कि बहुत ज्यादा हाई रेट बताता है। लेकिन मैं गारंटी देता हूँ अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया उसके बाद कोई भी दुकानदार आपसे ज्यादा पैसे नहीं ले पाएगा, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं जिससे आप अपने फोन के खराब हुए पार्ट का एक्चुअल प्राइस देख सकते हो। जिस भी कंपनी का आपका फोन है गूगल पर उसका नाम लिख के आगे लिखिए स्पेयर पार्ट्स प्राइस एंड फर्स्ट वेबसाइट ओपन कर लेना और फिर वहां पर अपने फोन का मॉडल सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद वो वेबसाइट आपके फोन के एक एक पार्ट का प्राइस बता देगी। एंड अब अगर दुकानदार आपसे ज्यादा पैसे मांगे तो उसे कहिए। बाकी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमें फॉलो कर लेना।